दो मिनट का काम है, ज्यादा नहीं बस। सौ ग्राम घी खाता हुआ तू है। 100 ग्राम की क्यों है? 100 ग्राम तो खा जू मैं एक बार में। भैया घी खा अगर भाई महीना होती में चेक कर लिया एक बार है। पूरे पूरे लोन तो चंदा लगे, लोन तो बढ़िया बना। इन वीडियो देखने वाला विका दिए इनको सब्सक्राइब कर लो। कहूँगा करना चाहिए मैं यार। चलो फिर बड़े ले जाना। कील हो गई इसमें भी। हाँ कील बन रही है।
इन वीडियो देखने था सब्सक्राइब जरूर कर दियो भाई, लाइक सब्सक्राइब जरूर। अगर आपने वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करियो भाई।